भाई आपने रील्स में माइक वाला सायरन तो देखा ही होगा, जिसमें आपको 60 ट्यून्स और माइक का ऑप्शन भी मिलता है। तो आज हम यही सायरन अपनी बाइक में लगाने वाले हैं। तो सबसे पहले बाइक की लुक चेक कर लो और अभी सायरन की। तो सबसे पहले हमने बॉक्स में से सायरन निकाल कर बाइक का हॉर्न खोलकर उसकी जगह एक पत्ती लगा दी और फिर उस पर सायरन लगा दिया। फिर रिमोट का होल्डर मीटर पर लगाकर रिमोट फिट कर दिया और इसका पूरा व्लॉग भी हमने अपने चैनल पर डाल दिया है, वो भी जाकर देखो। तो वायरिंग करके सारी फिटिंग कंप्लीट। अब इसके बाद चेक करो। जल्दी गाँव से हटाओ, जल्दी गाँव से हटाओ।